दोस्तों, हंसना, रोना और छींकना मानव व्यवहार के अंग हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि लोग पब्लिक प्लेस में छींकने और जोर से हंसने से घबराते हैं और उसे कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। लेकिन दोस्तों, ऐसा करना बहुत गलत है। दोस्तों, जब भी कोई बाहरी तत्व, संक्रमण या डस्ट हमारी सांस के जरिए हमारे अंदर प्रवेश कर रहा होता है, तब हमें छींक आती है। ऐसे में शरीर को नुकसान पहुंचाने वाला तत्व शरीर के बाहर ही रह जाता है। जब हम छींकते हैं तो हमारे शरीर से 160 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवा निकलती है। ऐसे में जब छींक रोकी जाती है तो ये रफ्तार अंदर आ जाती है और ऐसा बार बार करने से हमें आंतरिक बीमारी हो सकती है। जब आप छींक को रोकते हैं तो कफ भी शरीर में जमा होने लगती है। जबरन अगर आप छींक को रोकते हैं तो आपके नाक के कार्टिलेज में फ्रैक्चर होने, नाक से खून आने, कान का पर्दा फटने, चक्कर आने, आंखों पर दबाव पड़ने जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए छींक आने पर नाक के सामने रुमाल या टिश्यू पेपर जरूर रखें और छींक को रोकने की कोशिश ना करें। छींक को रोकने से आपको दिल का दौरा भी पड़ सकता है, इसीलिए छींक को कभी भी ना रोकें। छींक को रोकने से हमारे शरीर पर जो दबाव पड़ता है, इससे हमारी जान भी जा सकती है। छींक रोकने से वायु का दबाव सीधा आपके सिर पर पड़ता है। यदि आप पब्लिक प्लेस पर हैं तो भी आप छींकने पर शर्म महसूस ना करें। इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें।